Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik Technical Support. So today we will talk about how to fix Bluetooth connected but no sound problem. Okay, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Okay, so देखिए जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, आईफोन हो या फिर आपका एंड्रॉयड फ़ोन हो, इस टाइप की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो एक बार आप लोग अपने आईफोन या फिर एंड्रॉयड फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए. ओके, या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको जाना होगा सेटिंग्स पे, देन आप क्लिक करिएगा. आईफोन अगर यूज़र है तो जनरल पे क्लिक करिए, देन आपको स्क्रॉल डाउन करके ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना होगा. देन आपको रीसेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेकंड वाला, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का. ठीक है, तो सिंपल आपको नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करना है. जैसे आप लोग नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करेंगे आपकी ये प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉर्ट आउट हो जाएगी. और नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है. ओके, सो टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. जय माता दी.